साथियों, स्वागत है सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। आज तो जैसा कि आप सभी ने पिछली वीडियो में देख ही लिया होगा कि हमने अपने ट्रैक्टर के लिए टर्बो मंगाई थी। और जिसने नहीं देखी वो वीडियो, वो पिछली वीडियो देख लियो चैनल पर। पिछली वीडियो उसी चीज़ की डली हुई है, हमने अपने ट्रैक्टर के लिए टर्बो मंगाई है वो। और जी आज उसे करवाने चले हम फिट। और फिट जो होएगी वो होगी अपने अर्जुन नोवो पे। अर्जुन नोवो के लिए हमने वो टर्बो मंगाई। अभी 575 में बाद में कराऊंगा काम। पहले अर्जुन में ट्राई करके देख लें क्या परफॉर्मेंस देगा टर्बो, कैसे रहे। ये अपनी पूरी किट है टर्बो की। ये मैंने आप सभी को पिछली वीडियो में पूरी दिखाई दी थी। हम लेके आए पूरे से मंगाई थी हमने ये GS टर्बो मोगा से। जिस भाई ने वीडियो ना देखी हो वो पिछली वीडियो देख लो चैनल पे। पिछली वीडियो इसी चीज़ की डली हुई है। ये टर्बो है नीचे रखी, देखो पूरी। आज चले हैं फिट करवाना दोराला इस वजह से चल रहे हैं। फिट तो कर लेता, देखो मैं सब घर पे भी एक आध काम की कमी रह जाती थोड़ी बहुत, तो उस वजह से फिर जा रहे हैं दोराला। क्योंकि जो इसकी भट्टी हो गए ना, जो साइलेंसर की भट्टी निकले अंदर से ट्रैक्टर की बॉडी में से, उसके 2-1 बोल्ट टूट रहे, तो उससे जो है प्रेशर टूटा है उसका धुएं का। अगर प्रेशर कम रहेगा तो फिर टर्बो का मज़ा नहीं आ पाएगा। तो उसे खराद का काम है थोड़ा सा, तो दोराले जाएंगे पहले उसे खराद का काम करवा के फिर अपने टर्बो की फिटिंग पूरी तैयार हो जाएगी बढ़िया। फिर जो है प्रेशर कम नहीं रहने का धुएं का। ट्रैक्टर का धुएं से चले ना फिर हवा उससे टर्बो से। तो अब चलते हैं दोराला। ट्रैक्टर ले गया। फिलहाल तो मैं गाँव से अपने आधे रास्ते में आ गया दोराला के। उसको साथ वहीं जाकर बनाऊँ वीडियो। फिर मैंने सोची शुरुआत यहीं कर लूँ वीडियो की। तो बाकी अपनी टर्बो की पूरी किट येरी रखी हुई है। और कुछ फिलहाल चलते हैं ट्रैक्टर को लेकर। आवाज़ में फ़र्क देखेंगे, आवाज़ में फ़र्क कितना पड़ेगा, क्योंकि ढोकली हटेगी इसकी, जो ढोकली लगी हुई है ट्रैक्टर में। अब फिलहाल तो देख लो आवाज़, मतलब जो ढोकली फिलहाल लग रही है वो बाद में हटेगी। अब तो ये आवाज़ है पहले इसकी, बाकी फिर टर्बो लगने के बाद देखेंगे क्या आवाज़ कैसी रहे फिर इसकी। चलते हैं फिलहाल, मिलता हूँ आपसे भी वो आगे जाके। पूरी फिटिंग वगैरह दिखाऊंगा टर्बो की कैसा कैसा फिट होगा किया। तो चलते हैं फिलहाल। कि बहुत है रास्ते में, ट्रैक्टर नॉर्मल चलाना पड़ेगा। पहुँचते हम दोराला एक बार पहले, फिर आपको दिखाता हूँ पूरा क्या का। हेलो भाई, फिलहाल हम पहुँच चुके हैं दोराला। और ये दोराला की दुकान है यहाँ पे। दोराला दुकान अब चलते हैं दुकान पे। फिलहाल अपने ताऊ जी की दुकान है, रात का काम है ताऊ जी की। उन्हीं की दुकान पे चलेंगे, वहीं पे जाकर देखते हैं क्या रास्ता है उसका। चलते हैं फिलहाल दुकान पे। चलो भाई, अब रॉन्ग साइड चल गए थोड़े से हम। इधर पहुंच गए अपने ताऊ जी की दुकान पे। फिलहाल तो दुकान बंद है ये, रास्ता बहुत मेढ़ा है। देखेंगे ताऊ जी कहाँ मिलेंगे। फिलहाल आ चुके हैं यहाँ दुकान में। तो आपको पहले ये दिखा दूँ कि किस वजह से मुझे दोराला आना पड़ा ट्रैक्टर ले गए। दिखाते हैं आपको उतर के पहले एक बार। बोनेट खोल लें इसका। जी अब दिखाता हूँ आपको किस वजह से मुझे इसे लेकर दोराला आना पड़ा। एक तो देखो ये भट्टी का, देखो यहाँ का ये बोल्ट टूट रहा है। यहाँ टर्बो नहीं खींचने की तमीज़ में। ये जो बोल्ट हैं ये वाले तो बोल्ट ठीक हैं, नीचे साइड का देखो एक ये टूट रहा और एक ये टूट रहा। बीच के तो दोनों ठीक है, ये साइड के बोल्ट टूट रहे। वो तो हो ना हो चाहे उनका तो काम चल जाएगा, पर यहाँ टर्बो खींचने के लिए इस बोल्ट का तो काम, इस बोल्ट को तो ठीक करवाना पड़ेगा ज़रूर। बाकी अब ताऊ जी को ढूंढूँ, ताऊ जी कहाँ पे। और ट्रैक्टर की हालत भी यार गंदी हो रही है। काम पे चल रहा ना, सीज़न चल रहा। अब ये गन्ना बुआई का सीज़न चल पड़ा, इसमें ही चल रहा है ट्रैक्टर बस। तो देखते हैं अभी फ़िलहाल ताऊ जी का आने का इंतज़ार करते हैं। दुकान तो ये नहीं लगी, दुकान में तो ताला लग रहा फिलहाल। तो मिलते हैं क्या अभी
फिलहाल इसकी सेटिंग वेटिंग करवाओगे पूरी टर्बो की, आवाज़ देखेंगे कैसी आवाज़ देवे है टर्बो। और फिटिंग अपनी पूरी रखी है ये रही। तो ताऊ जी गाने का इंतज़ार है थोड़ा सा, मिलता है आपको आगे। तो भाई अपने का अब ताऊ जी आ गए यहाँ पे, अब खुल की दुकान। अब आए ये आधा घंटा वेट करने के बाद, खेत में गए हुए थे, गन्ने बुआई में लग रहे। तो अब बोनेट खोल लिया इसका पूरा ऊपर तक। अब ये चीज़ सारी खुलेगी यहाँ से, ये भट्टी भी पूरी, और जी ये ढोकली भी उतरेगी यहाँ से, बाहर निकलेगी सब चीज़ें। उससे बाद में फिर देखा जाएगा कैसे कैसे क्या क्या काम हुआ है इसमें। ये भी यहाँ से कटेगा शायद, लगभग यहाँ से ऐसा कटेगा टर्बो में से, यहाँ से पाइप निकल के डायरेक्ट इसमें जुड़ जाएगा। वो चीज़ देखेंगे बाद में। पहले देखो ये बोल्ट टूट रहे 2 साइड के, और ये वाला ये करवाने पहले ठीक। तो ताऊ जी ने कही इसे उतारनी पड़ेगी, ताऊ जी कह इंच पन्ने लेना अंदर। इसे खोलते हैं पहले, फिर दिखाऊंगा आपको आगे। अभी काम इसमें लगेगा और थोड़ा सा टाइम लग जाएगा चौखा, अभी तो 1.5-2 घंटा में करेगा। थोड़ा काम ये फंसेगा इसमें, ये वाला काम कड़ा फंसेगा, क्योंकि ये स्टड लगे हुए हैं अंदरली साइड से, देखो इस तरह से अंदरली तरफ से लगे हुए हैं स्टड। ये इनका काम कड़ा फंसेगा थोड़ा सा, जिन अंदर वाले ये तो खुल गए हो जाएगा फिर ठीक ठाक। तो कर आ गया ऐसा, मिलते हैं आपको आगे फिर। बाकी फिटिंग विटिंग सब देख लिया आपने हो, और आवाज़ मैंने दिखा दी आपको। फ़िलहाल की आवाज़ जो है ट्रैक्टर की, फ़िलहाल की आवाज़ है यो, देखो धुआं लीक होगा अंदर से यहाँ से। अब नहीं आ रहा, स्टार्टिंग को आया था तो इसकी वजह से यहाँ पर लाना पड़ा ट्रैक्टर को। तो मिलता है आपको आगे, पहला काम करवा ले चालू इसका। बहुत देर की कड़ी मशक्क़त के बाद ये सब चीज़ तो देखो यहाँ से खोल दी ऊपर से। इसमें है दिक्कत आई इस बोल्टों में, यहाँ ये बोल्ट नहीं खुल पा रहे 2। इन बोल्टों को खुलवाने के लिए दूसरे की दुकान पर जाना पड़ेगा। ताऊ जी भी काम में लग रहे, उन्होंने तो करे हमें अपना तो मैं खोल देता, हमें थोड़ी जल्दी के मारे इस वजह से जाना पड़ रहा है दूसरे की दुकान पे। करिए स्टार्ट, आवाज़ देखो ट्रैक्टर की, बैड स्लिप ले रही। अब दे चल लेगा। वो फिट करने का कार्यक्रम अभी आगे चलेगा। तो भाई चलते फिलहाल दूसरी दुकान पर। वो आवाज़ देखो ट्रैक्टर की, आज तो बोनेट काला हो जाएगा भीतर से, ये दिख रहे ढंग इसके। आवाज़ तो 575 इधर होगी, इसकी जगह 575 की वजह से लाइन सर उतार के। बाकी आगे मिस्त्री के पास, यहाँ सत्येंद्र मिस्त्री के, ये पकड़वाऊँगे सर। मिस्त्री के यहाँ पर आ गए, अब काम चल रहा देखो यहाँ। पता ना ये दूसरी चीज़ मिस्त्री का आ गया, बढ़िया काम करे हैं। खुल गया बोल्ट देखो आराम से प्यार से, मैंने बड़े जोर मार लिए वहाँ, थोड़ा सा खुला मेरे बताओ, फिर मैंने आगे जोर इस मारेगा, हमारे कभी ये टूट जा बोल्ट, फिर दिक्कत है। और पहले टूटे पड़े 3-4 बोल्ट। बाकी आए थे यहीं पे अपना बड़े अपनी स्कूटी, और मिस्त्री फिलहाल खोल रहे हैं इसे, खुलवा के इसे, तब चलेंगे फिर वापस वहीं अपने ताऊ जी के पास। खुल जा प्यार से तो बना बढ़िया, टूट के तो ज़्यादा दिक्कत आओगी फिर। ये दुकान है इनकी छोटी सी मिस्त्री की। बाकी काम वाम तो बढ़िया कर रहे हैं। देखो ट्रैक्टर यहाँ पे खड़ा है, इधर एक ही खड़ा ओवर रोलिंग होने के लिए, या खड़ा 3 सिलेंडर, पता नहीं कौन सा है। कमेंट करके बताइए कौन सा ट्रैक्टर लगा तुम्हें। टायर देखो इसके, टायर किस डिज़ाइन के। वो पाइप भी लग रहा है इसमें, ये केवल सिस्टम के हिसाब का सारा हिला पड़ा। गार्ड पर गार्ड सब तोड़ रखे इसके। खुल तो गया सिस्टम थोड़ा सा, और ये है ये यहाँ से ना खुल गया ये हटे रहे। हाँ हाँ मिस्त्री अरे मारे यहाँ से EGR का कनेक्शन काट के फिलहाल ऐसा काट रहे बाहर जी।
बनना चालू रहने दे, चला रहने दे, चला रहने दे। तो भाई ये वहाँ से काट रखा है, अभी फिलहाल इसे निकाल लेंगे बाहर और फिर देखेंगे और कैसे कैसे हो प्रोग्राम। EGR कटवावा है इसका। हाँ EGR रहने दो, लगा रहने दो। हैं क्या चीज़? इसमें लगेगा यहाँ आगे। तो देखो तभी करो फिर जहाँ जहाँ से जैसे EGR बंद करने की बात चल रही, मिस्त्री थोड़ी सलाह सी दे रहे और देखेंगे बाद में। अभी पहले टर्बो नहीं लगा कर जब देखें फिर EGR हटा के देखेंगे। तो अभी फ़िलहाल ये पत्ती खोलनी पड़ेगी ऊपर की, ये वाली क्योंकि पाइप में बैंड है थोड़ा सा, तो पत्ती खोल कर जब इसके ऊपर को निकलेगा यहाँ को बाहर को तब देखेंगे। ना ना गया गया, अरे चला ही भाग गया मिस्त्री, बुला के लाओ। ये पाइप निकलेगा ऐसे के बाहर, इसमें थोड़ा सा इसमें टाइम लग गया ना, टर्बो फिटिंग में टाइम ना लगा था। अगर ये चीज़ रिंग है चौंक मारनी, हाँ इसमें है पिस्टन विस्टन सामने है। अगर ये बोल्ट ना टूटे होते ना तो यही खुल के हिस्सा है, काम चल जाता बढ़िया। जान को शक ही हो गया, अभी देखेंगे अब। खोल गए और फिर चलते हैं वहीं पे ताऊ जी के पास, वहाँ जाकर फिर करेंगे साइड से। आखिरकार यो पत्ती वत्ती खुल गए, फिर ये चीज़ निकल गई पूरी बाहर। अब इसके बोल्ट का सिस्टम करवाऊंगे जैसे भी बनेगा। गाड़ी में पड़े बिल्कुल पत्ती को डिबली सारी खींच दे, डिबली वहाँ उसमें डिबली खींच दे सारी है। और कपड़े बचा कर सफ़ेद वैसे पैर का आया तू। यहाँ तक तो जाना ईट उठता होगा, यहाँ तक ही हाथ से खींच दे थोड़े से बस। अब चलते हैं वहाँ पे। बड़ी हमने तो सबसे छोटी मंगवाई क्या इसमें 8 बता के दी उन्होंने। ऑक्सीजन अगर आदमी के बढ़ जाए तो हाँ जी हाँ जी हाँ जी, वही तो बात है, दबने नहीं देने की हो भाई रख गए। ऑक्सीजन का अंतर आओगी गर्मी में, जाटों में जरूरत नहीं, जाटों में तो जरूरत नहीं। मिस्त्री की सलाह देख लो, मिस्त्री सलाह दे रही है। गर्मियों में अभी खुल गए रखा गया वहाँ। चल भाई मार सेल्फ तो मार, बंद भी कर दूंगा इसे। सारी के भले में दे रहे एक बार, रुक 1 सेकंड रुक, इधर रख दे, इधर रख लो। आवाज कैसी होगी ट्रैक्टर की, चल लेगा ऐसा चली हेलो तो चलना, चल ले गए चलते हैं। कर लो आपने, चल लो मुझे बचा दिए। अलग अलग काम के लिए अलग अलग घूमना पड़ता है। वैसे वो काम तो मैं वहाँ भी कर देता, जो इन्होंने वो EGR का पाइप दूसरी साइड से खोल रहा। चलो कोई बात नहीं, मुझे मारा फुल। आवाज ट्रैक्टर की कातिल। ऐसा हो गया 575 का साइलेंसर उतार दे मैं जब हो जाऊँ। आ गया ट्रैक्टर फिर वापस एक है ताऊ जी की दुकान पर। मैं तो लगा भी साथ हो गया, आ जाओ बस बस रहने दे यहीं।
सब गंदा खोल खाल का फेंक दे इसका। अब तो उतार ले भट्टी, उतार ले भट्टी। आराम से उतार देख के। इसने कपड़े गंदे करवा लिए और पहन का आया ऐसा सफ़ेद को। इसे निकाल के रख दे और गंदी हो जाएगी ना तो यार जैकेट तेरी। क्या गिरा? कुछ भी ना, ऐसा लगा दे तो गिराऊँ। भट्टी खुल गई। इसमें एक तो भट्टी मतलब यही काम होगा बस। फिर और तो हेड में है उसके बोल्ट में निकलेंगे उससे। ट्रैक्टर की भट्टी का काम है, चल पड़ा जो बोल्ट टूट रहा था उसे निकालने का। और ये पैकिंग है इसकी 4 हाथों की हालत देख लो क्या हाल हो रही है। ये पैकिंग लेना गए पापा मेरठ, दोराला मिली नहीं है अर्जुन नोवो की। और जी शोरूम है आज बंद, महिंद्रा का जो शोरूम है वो बंद है, तो मेरठ जाना पड़ेगा पापा को। राज वालों के वहाँ से लेने गए। बताओ जैसा खोल कर देख रहे हैं, जो बोल्ट टूट रहा है उसे खोल लेंगे। वो आगा हटा रहा, हटा दे उसने, हटा दी तेरा वहीं है। काम लगा तो छोटे से है ये, हो जा बहुत आगे आगे भी खड़ी। काम ये लगा तो छोटे छोटे से, और इसके ऊपर 25 किलोमीटर गए हैं वहाँ पर। 25 किलोमीटर पड़ेगा मेरठ, वो लगभग 25 ना 18 से 20 किलोमीटर के आसपास। 25 तो गाँव से बैठा है अपने, 20 किलोमीटर का लगभग बैठा है। वहाँ गए हैं वो 20-22 किलोमीटर। अब देखें वहाँ से मिला है तो ठीक, ना तो फिर ये पुरानी पैकिंग लगेंगी। 10 साल पुरानी पैकिंग है। अब आज ही खुला है हेड, मतलब ये भट्टी ट्रैक्टर की 10 साल पुरानी पैकिंग है। तो देखो गड़बड़ तो आई जा थोड़ी बहुत। ये फूकी पड़ी है, ये मान लो कितनी रह रही है, आधी रह रही है बस ये फूक के। क्योंकि ट्रैक्टर चले हुई परमानेंट है, 8000 घंटे ट्रैक्टर चल गया। अब जाके बदली जाएंगी ये पैकिंग। इन पैकिंग को लेना गए पापा मेरठ, इतना इसका काम यहाँ नहीं मटवा लें हम। ये बोल्ट जो टूट रहा देखो, ये वाला टूट रहा था बीच में, इसमें वेल्ड मार के अब ये खुला जाएगा। तो ये EGR का सिस्टम है सारा, जो फिलहाल तो लगा के रखेंगे EGR को। वो मिस्त्री कह रहा था तो चाहे हटवा लो तो कोई दिक्कत नहीं आने की। अब तो हम टर्बो लगवा रहे, बाकी हम अभी फिलहाल हटा नहीं रहे इसे। सेरा रेडी खड़ा है टर्बो लगाने के लिए फिट। मैं आ गया था घर से इस टाइम 10 बजे, और आज का टाइम हो रहा अब 1:30 बज गया। राम प्यारी भागा फिर थारी राम प्यारी को पता ना मारसी का दुश्मनी। अब ट्रैक्टर को ले अभी घुमा कर रखो भाई, कटा पहले आगे से। हाँ अपनी है कि हाँ वह चढ़ा दो सीधी, घर लो ही लगेंगे, घर लो ही। हाँ ये तो बोल्ट निकल गया। ये भी स्टड होगा फिर, इसका स्टड होगा, स्टड चलो जी, इसे भी ले खाऊंगे। ये बोल्ट काम कर जाएगा, एक तरफ से खींचे जाएगा वो। क्या कुछ भी रहा, तेरी इच्छा है। इसमें वहाँ का स्टड लगा हुआ है या बोल्ट खींचा फिर? कुछ भी लगा, जो तू चाहो वो लगा ले। तब तो कह रहे हैं कुछ लगा ले, लगा ले। स्टड ज़्यादा नहीं कर रहा है, बोल्ट करके खोलने में दिक्कत हो रहा है, बोल्ट टूटेगा ही टूटेगा। हाँ दोनों में से किंग से तो खुलेगा ही। ठीक ठीक ठीक। तो फिर इसे ही ले जाऊँ भट्टी को उठा कर। 13 नंबर का आवाज़ ट्रैक्टर की।
आवाज़ कैसी होगी ट्रैक्टर की यार। अब इसके जो हेड में बोल्ट फंस रहे हैं वे निकल ले जाएंगे। तो पागल है, बस रुक जा, बंद करे बंद करे बंद करे। ये तो बहुत ही भंडे रुक के तार रहा है यार, कान मामा को पार निकट गया बिल्कुल। देख लो इसका जुगाड़ करो अभी ये वाला। चाबी तो बंद कर दे, स्विच बंद कर दे भाई। और हाँ इसका स्विच काट, नहीं स्विच बंद कर दे सारा फंक्शन। प्लस का तार काट दे, बैटरी बॉक्स खोल के इसमें वो ले आना स्लाइड इंच, ठीक है। बड़ा झंझट है भाई इन कामों में भी। वही दिखाई दे ना, टर्बो लगवा लेंगे यार अगली, पर यही है मजा भी तो उतना ही देगा फिर यो। पूरा बोनेट खुल गया अभी। प्लस का तार हटा दे अलग इसका, क्योंकि अब इसमें वेल्डिंग होगी। यहाँ शॉर्ट वोट ना हो जाए वायरिंग में। ये तो वो हैगा जो जिसके बदले का लाइट टूटा हुआ वो। खोल ले आराम से, खोल ले आराम से खोल ले। तो तू नीचे गिर पा ये वाला कार्बन यहाँ चल रहा काम इसमें। ये देखो, ये देख फोन ही फोन लगेगा फिर, टर्बो तो लगा ली। चलो भाई, ये इतने सा करा मैं उसका स्टडल ले एक बार इतने जाके। अब मैं जा रहा हूँ दुकान पे इसे लेके भट्टी को ही, इसका स्टड खिंचवा कर लिखूँगा। ये स्टड डलवा के अब मैं आ गया वापस दुकान पे। बताओ जी की आगे जी आगे ये आगे स्टड डल गया। ये देखो था इसमें सब निकल गए। चलो अच्छी बात है। परले वाला भी निकल गया, ले भैया ये भी निकल गया, इधर का भी और इधर का भी, दोनों साइड का निकल गया। बस पैकिंग आने की लेट है थोड़ी सी, पापा पैकिंग लेने गए हुए हमारे यहाँ से कटेगी। हाँ यहाँ से इसकी फिटिंग विटिंग सब तैयार कराएं। इतने से खुलना पाइप खोलेगा पहले, सारा पेचकस लेगा जाएगा अंदर से। तो भाई इतने इसकी तैयारी करते हैं। यहाँ से खोल के इसे इसकी फिटिंग लगानी शुरू करें। इतना पापा हमें फिटिंग विटिंग खोलनी चालू करें। इतने पैकिंग का इसकी फिटिंग विटिंग खोलना इतनी सारी है। टर्बो की फिटिंग करनी चालू करें। है थोड़ी सी धूल है, इसके फिल्टर चेंज करने पड़ेंगे ट्रैक्टर के, एयर फिल्टर है फिल्टर। मसाला खोल दिया इसमें का, मैं पैकिंग आवाज़ अब देखूँगा भाई। बहुत देर के इंतजार के बाद ये पैकिंग आ चुकी है। पापा ले आए, दुनिया भर की उठाकर लाए। फिर आपको उधर पड़ेगी तो काम आ जाएगी। ये पैकिंग है और फिलहाल इसे सेटिंग करके देख रहे थे बस एक बार। और इसकी एक बार खोल कर इन्हें पैकिंग को लगा के टर्बो पूरी फिट करके तब मिलेंगे आपसे, क्योंकि अब लाइट भगने का टाइम हो रहा है। ताऊ जी देखो जुगाड़ पे लग गए हैं, जुगाड़बाजी में इसमें भी अब लाइट भागने का टाइम होने लग रहा है। बस किसी भी टाइम लाइट भाग सके। हम सोच रहे वेल्डिंग का काम जल्दी से जल्दी हो जाएगा, तो साइलेंसर का। तो पूरी फिटिंग होने के बाद आप सभी को दिखाएंगे कि क्या क्या चीज़ कैसे कैसे लगी इसमें। मिलते हैं आप सभी को इसे फिट करने के बाद। तो दोस्तों अब आ गए वो, अपनी टर्बो तो होगी रखी गई, अभी तेल वेल की सप्लाई कुछ नहीं दी गई है। और जी लाइट अपनी भाग गई, जिस चीज़ का डर था वही काम हो लिया। खड़े लाइट फिर भी भाग गई। बाकी अब इसे देखेंगे इसका कैसे कैसे प्रोग्राम बना है, क्या क्या जुड़ा है।
बाकी इसे सेट कर दिया हमने, बस इसका यहाँ से ये पाइप जुड़ना रह रहा, ये तो जुड़ जाएगा कन्वेयर को घूम कर। वो की तो अधिकतर ये मान लो 70-80% फिटिंग हो चुकी है, 60-70% लगभग। और जी ये साइलेंसर का काम चल रहा, लाइट आई नहीं तो जनरेटर से काम कर रहे फिर। ये वाली इसकी वेल्डिंग है पूरी, ये और काम आ गया इनके पास। इसका काम पूरा होते के साथ ही और बस इसके पाइप लगाने हैं, वापसी का पाइप जो है तेल का वो तो ये रहा यहाँ पे, ये लग जाएगा सीधा। और ये इनलेट लगेगा यहाँ से गैलरी से इसकी, ये वाले बोल्ट से यहाँ से पहले बोल्ट खुलेगा सामने वाला, तब होगा काम लगेगा। देखते हैं तेल की सप्लाई भी देखेंगे, तेल की सप्लाई ठीक ठाक रहेगी कैसे रहेगी, खोल के एक बार इसे तो मिलता है आपको भी आगे ये सब करने के बाद। तो भाई टर्बो हो चुकी है फिट, हाथ की हालत इसे धोने के बाद गए हैं, 3 बार धो लिया, 3-4 बजे की भाई आ गया था 10:30-11 बजे आ गया था मैं यहाँ, हमें लगा 5 बजे ले होंगे, टाइम लग गया काफ़ी, क्योंकि उसके जो हेड के जो बोल्ट टूट रहे थे उनमें ज़्यादा टाइम लग गया। और फिर इनमें पैकिंग वैकिंग लेने गए पापा मेरठ, तो उसमें टाइम ज़्यादा लगा। बाकी बस देखो दिखने में दिखाई दे हल्का काम, हल्का है तो हम अपने आप मन रहे मेरा काम हो गया, मैं तो मिस्त्री तो 2 दिन को ट्रैक्टर रख लेता, मैं 2 दिन को ट्रैक्टर छोड़ के नहीं। बाकी अभी वो तेल की वापसी का कर दिया, ये तेल का इनलेट है जो मतलब जो टर्बो के लिए तेल जाऊँगा अंदर से यहाँ से, ये यहाँ पे इसकी पैकिंग खोली थी, वो मतलब गैलरी खोली थी तो ये तेल आ गया यहाँ पे मेरा, देखो ये तो तेल हो गया टर्बो में जा रहा जो, फिर ये वापसी का यहाँ। ये हमारे ताऊ जी हैं, इन्होंने बहुत सहारा करा, ये हमारे टीटू ताऊ जी हैं बराले से। सारा ही काम इनका ये मान लो टर्बो में 60% काम हमने करा, 40% काम इन्होंने करा, मतलब हमारी फिटिंग है अपनी। बाकी जो इसके बोल्ट वोल्ट निकालने का सारा काम इन्होंने करा, पूरी फिटिंग अपने हाथ से करी, पूरी फिटिंग अपने हाथ से करी, बस ताऊ जी से वो करवाया था जो बोल्ट फंस रही थी इसके हेड में टूट के भी निकलवाए, और ये वेल्डिंग का काम हुआ यहाँ पे जो इस पर साइलेंसर का। बाकी टोटल फिटिंग अपने हाथों से करी, किसी को कोई हाथ नहीं लगवाया। ये वो देख रहे थे वहाँ लगानी ठीक रहेगा भैया, फिर इन्होंने बताया ना यहीं लगा ले गैलरी पे, बाकी सब चीज़ फिट होगी। और ये अपने टर्बो हो चुकी है रेडी, बस ये एक पाइप यहाँ से कट के ये जॉइंट इसमें लगना, बस फिर दिखाऊंगा आपको आवाज़ कैसी जो है आवाज़ निकल के आती है। इस बोल्ट ने आधा घंटा लगा दिया लगने में, ये जो बोल्ट है आधे घंटे में जाकर दूसरा है सुधा बैठा, तो कभी किंगे वो कभी किंगे वो पी जाता हो गया सर, हो चुका है फिट, बस ये रह गया। टर्बो की अपने तेल वेल की फिटिंग हो चुकी है सारी, और फिलहाल स्टार्ट कर भाई, पहले स्टार्ट करके देखे हैं क्या मज़ा आ गया टर्बो में। भाई वाह मेहनत वसूल है पूरी, एक नंबर मज़ा आ गया भाई का सब। सिट्टी तो है नहीं पर आवाज़ बेहतरीन है, एक बार प्रेशर और चेक करेंगे। ये रेस प्रेशर बहुत है हवा का, चल ये बंद कर दे भाई वाह सिट्टी, ये स्टार्टिंग पे सिटी दे रहा फूला नहीं हमारा लड़का, बढ़िया मज़ा आ गया टर्बो में अपनी फिटिंग होगी। अब बस इसके पाइप काट के एक बार इसे सेट कर ले मैं, और फिर पिकअप देखेंगे ट्रैक्टर का, पिकअप में क्या अंतर पड़ा। अब ये पाइप लगा दूँ फिलहाल, और लगा के इसकी क्लिप खींचूँ, और जी फिर देखते हैं पिकअप में कितना फ़र्क पड़ा रोड पे। बाकी आप सभी कमेंट करके बताइए आवाज़ कैसी लगी ट्रैक्टर की टर्बो लगने के बाद। जो सिट्टी तो इसमें वो वाली तो सिट्टी है नहीं कि रेस देके जो छोड़ेंगे वो सिट्टी मारेगा,
वो सिट्टी तो हम अभी ये छोटी टर्बो है, वो बड़ी टर्बो में आवे काम, वो चीज़ें बड़ी टर्बो में आवे, छोटी में नहीं है। तो बाकी अब देखते हैं ये ट्रैक्टर जाने लगे, यहाँ पीछे मिस्त्री के वहाँ से होगा तैयार। मज़ा आ गया फुल, सुबह से अब तक की पूरी मेहनत वसूल होगी, थकान दूर होगी सारी की सारी। तो अब चेक करके एक बार फिर पिकअप देखेंगे इसका। फिलहाल बस यो यहाँ तक की वीडियो फिट होने तक की, ये फिट हो चुकी है टर्बो अपनी। तो भाई अब हम आ चुके हैं फिलहाल अपने गांव वाले रास्ते पे, टर्बो लग आ चुकी है अपने ट्रैक्टर में फिट, देख सकते हो आज आपको सुनाई दे रही होगी पूरी पूरी। और बाकी एक बार बंद करके और स्टार्ट करूँगा अभी बीच में, वो भी दिखाता हूँ आपको। ये देखो सोलो रेस पे कितनी सिट्टी है, अब दिखाऊंगा आपको दोबारा से सिट्टी इसकी, ये देखियो भाई वाह, बहुत ही गजब। ट्रैक्टर की आरपीएम पकड़ने की भी स्पीड थोड़ी सी तेज होगी, मैं दिखाऊंगा। देखो आपको रेस देखेगा किसी, देखो कहाँ जावे एकदम सुई, ये देखो इतना सुई को पता चला, इतना तो आरपीएम पता नहीं कहाँ जा रही है, सुई को भी लेट लगे पता। आरपीएम पकड़ने की स्पीड बहुत तगड़ी होगी अब तो इसकी। बाकी आप सभी ने देख लिया, आवाज़ तो बढ़िया हो ही रही है ट्रैक्टर की। सिट्टी देखो आवाज़ में, नॉर्मल सिट्टी करवाई थी हमने, नॉर्मल वाली मंगवाई थी, ज़्यादा सिट्टी वाली नहीं मंगवाई थी अभी, जो मतलब रेस छोड़ने में बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर है। बाकी अब बोलते हैं फिलहाल घर पे अपने गाँव में को। आप सभी को वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो लंबी बेशक होगी हो, पर मज़ा आया पूरा वीडियो, मतलब पूरे दिन की मेहनत वसूल होगी। तो मिलते हैं आप सभी को अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी भैया को राम राम, धन्यवाद।